हेलो दोस्तों, नमस्कार। छवि किचन में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ खांसी सर्दी का नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ। पहला नुस्खा मैं बताऊँगी जो मार्केट में सीतोपलादी चूर्ण के नाम से मिलता है, और दूसरा नुस्खा बताऊँगी उसका सामग्री सभी के किचन में हमेशा उपलब्ध रहता है। चलिए शुरू करते हैं। 50 ग्राम मिश्री ले लिए हैं और ये 25 ग्राम बंसलोचन। ये आपको कहीं भी जड़ी बूटी का दुकान में मिल जाएगा, आसानी से मिल जाता है। इसको पिपली बोलते हैं। ये पिपली ले ली हूँ और इलायची ले ली हूँ और ये दालचीनी है। और 50 ग्राम मिश्री ली हूँ तो उससे आधा बंसलोचन लेना है। ये 25 ग्राम है और उससे भी आधा आपको ये पिपली लेना है। उसका आधा 25 का आधा कर देंगे तो 12 या 13 ग्राम ले सकते हैं आप। उससे आधा ये 6 ग्राम, उसके आधा ये 3 ग्राम। आप देख के समझ सकते हैं कितना कितना है, आप उस हिसाब से ले लें। और सबको मिक्सी ग्राइंडर में पीस लेंगे। और अभी धूप नहीं है तो मैं इसको हल्का गर्म कर लूँगी। धूप रहने से धूप में सुखा के इसको पीस सकते हैं, भूनने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं हल्का गरम कर ली ताकि ये आसानी से ग्राइंडर में पीस जाए। सभी को ग्राइंडर में डाल लेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। ये पीस के रेडी कर ली मैं, और एकदम महीन इसको पीसना है। और एक छन्नी से छान लेंगे, पूरा छान ली। थोड़ा सा इलायची के छिलका बच गया है, इसको फेंक देंगे। बहुत ही कम पैसे में ये हमारा घर में ही खांसी का दवा बनके तैयार हो गया, और सर्दी में भी बहुत काम करता है। और किसी प्रकार के भी खांसी हो उसमें बहुत ही ज़्यादा ये असरदार है। जैसे एक कुकुर खांसी होता है, गला में सुरसुराहट होता है, उसमें भी ये बहुत ही ज़्यादा काम करता है। इसको खाने का तरीका मैं बता देती हूँ। बड़ों को दे रहे हैं तो आप आधा चम्मच दे दें, और 1 चम्मच शहद। इस तरह शहद के साथ मिक्स करके इसको खांसी सर्दी में खाएं। बहुत ही आराम मिलता है, बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है, बहुत जल्दी ठीक हो जाता है। पुरानी से पुरानी खांसी भी इससे ठीक हो जाता है, और इसका टेस्ट भी अच्छा है। बच्चों को आप इतना दे दें, 4 टीस्पून। 1 से 1.5 साल के बच्चों को भी आप ये दे सकते हैं। एक और नुस्खा मैं बता रही हूँ। ये काली मिर्च मैं ले ली हूँ, आधा चम्मच है। ऐसे गिनेंगे तो 20 से 25 होगा। और इसका आधा ले लेंगे लौंग या दालचीनी ले लें, जो भी आपको लेना है। दोनों ही खांसी सर्दी में बहुत ही अच्छा काम करता है, और काली मिर्च भी बहुत काम करता है खांसी या सर्दी में। एक काली मिर्च के आधा मैं लौंग ले ली हूँ। और ध्यान रखें कि ये फूल सहित ले, लौंग का जो फूल होता है वो लगा रहे, वही वाला लौंग ले तो ज़्यादा काम करेगा। एक बार में काली मिर्च और लौंग ज़्यादा बना के इसका पाउडर रख सकते हैं, मैं थोड़ा ही बना के बता रही हूँ। लौंग और काली मिर्च को भून लेंगे हल्का। गैस को फ्लेम को लो कर ले और इसको हल्का हल्का भून ले। लौंग फूलने लगा है, ये भून गया। गैस को ऑफ कर लेंगे, और बिना घी तेल के ही भुनना है, सूखा भुनना है इसको। ये भुन गया, देखिए मैं दिखा रही हूँ पास से। लौंग फूल गया है और गैस को ऑफ कर ली, और इसको थोड़ा ठंडा होने देती हूँ। 1 इंच के करीब अदरक के टुकड़ा छील के ले लेंगे धो करके, और इसी में डाल लेंगे। इसको भुनना नहीं है, बस गर्म पैन में डाल लेंगे। तब तक लौंग और काली मिर्च कूट लेते हैं। मैं इसको कूट लेंगे। मैं इसको कूट ली, ज़्यादा है तो आप ग्राइंडर में भी इसको पीस सकते हैं। अदरक को ग्रेट कर लेंगे। अदरक को ग्रेट कर लिए, अब इसका रस निकाल लेंगे। रुमाल या कोई भी साफ कपड़ा से इसका रस निकाल लेंगे। कपड़े से अच्छे से रस निकलेगा इसका। मैं रस निकाल के ले ली, और जो ये बचा है अदरक का, और उसको आप सब्जी में डाल सकते हैं।
अब इसमें डालेंगे 1 चम्मच शहद और जो लौंग और काली मिर्च पीस के रखे हैं उसको इतना डालेंगे, करीब 4 चुटकी के बराबर है। और आप बच्चों को भी दे सकते हैं 1 चुटकी। 1 चुटकी इसमें डालेंगे हल्दी। हल्दी भी खांसी सर्दी में बहुत ही अच्छा काम करता है। 1 चुटकी डालेंगे सेंधा नमक, ये भी गले के लिए बहुत अच्छा होता है। और सबको मिक्स कर लेंगे। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसको सुबह शाम लेना है। सुबह खाली पेट में लेना है, रात को आप ले सकते हैं सोने से पहले। और इसको खाने के बाद कुछ नहीं खाएं। इससे बहुत जल्दी खांसी सर्दी ठीक हो जाता है और बहुत ही फ़ायदा मिलता है। ये पहले वाला नुस्खा भी वैसे ही यूज करना है, खाली पेट ही सुबह सुबह लेना है और रात को सोने से पहले लेना है तो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। और ज़्यादा खांसी सर्दी है तो आप 3 बार यूज कर सकते हैं, 3 बार ले सकते हैं। दोपहर में भी ले सकते हैं, खाना खाने के 1 घंटा या आधा घंटा पहले। ये दोनों में से जो भी आपके पास अवेलेबल है वो नुस्खा अपनाएं और सर्दी खांसी से छुटकारा पाएं। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके बताएं सर्दी खांसी का जो नुस्खा मैं बताई आपको कैसा लगा। ज़्यादा से ज़्यादा फ्रेंड और फैमिली में शेयर करें ताकि सारे लोग इसका फ़ायदा उठा सकें।